અમદાવાદ શહેરના બોમ્બે હોટલ એક મર્ડરનો બનાવ સામે આવ્યો મર્ડર નો આજ રોજ વહેલી સવારે લીમડા પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારમાં બાજુમાં રહેતા સભાના ખાતુન મુર્તજા રફીક શાહ એ હૈદર હૈદરશાહ દરોગા શાહની જેની ઉંમર વર્ષ પચાસ છે જેની હત્યા નીપજાવેલ છે એ બાબતનો બનાવ આજે નાડી પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારમાં બનેલ છે જે બાબતે હાલમાં મરણ જનાર હૈદરશાહના પત્ની જાહીદ જાહેદા ખાતુન હૈદર શાહ દરોગા શાહની ફરિયાદ લેવાની તજવીર ચાલુ છે અને મરણ જનાર હૈદરશાહના ઇમ્પેસ ભરી અને પીએમ કરાવવાની તજવીજ ચાલુ છે જે મરણ જનાર હેદર છે એ આરોપી સભાના ખાતુર નો નોંધો થાય છે અને અગાઉ તેના લગ્ન છે એ મેરાજ હુસેન સાથે થયેલા ત્યારબાદ સભાના ખાતુન અમદાવાદ ખાતે આવેલી એ મૂળ બધા યુપીના રહેવાસી છે અને ત્યારબાદ આ બિલ હૈદરશાહ જે મરણ જનાર છે એને બિલાલ સાથે એના લગ્ન કરાવેલા અને હૈદરશાહને સભાના ખાતુન સાથે પ્રેમ સંબંધ હોય અવારનવાર અઘટિત માંગણી કરવાને કારણે કંટાળી ગયેલો હોય અને સભાના ખાતુને આજરોજ સવારમાં વહેલી સવારે પાંચ વાગે આવતા લાકડાના ધોકા અને ડિસમિસથી હુમલો કરી અને મોત નિપજાવેલ છે

સભાના ખાતુરને બે સંતાનો છે જે પૈકી એક સંતાન બિલાલ સાથે લગ્ન થયા પછી થયેલ છે જે બે સંતાનોને હૈદરસા જે મરણ જના છે એના દ્વારા એનું પાલન પોષણ કરવા માટે બિલાલ સાથે લગ્ન કરાવેલા હતા અને બંને વચ્ચે પ્રેમ સંબંધ હોય જેથી આ બનાવ બનેલ છે સેટ કિના સંબંધ પ્રેમ જે સંબંધ અને આજથી લગભગ અહીંયા રહેવા આવે છે क्या बना हुआ था क्या उनका हत्या हो गया है बजे वो मैं कारखाने जा रहा था सुबह दस बजे करीब फोन तो आया एक मेरे रिश्तेदार हैं उनका बोले ऐसे ऐसे झगड़ा हो गया है तो मैं इनके घर पे गया वहाँ गया तो वहाँ सन्नाटा था, था कोई था नहीं वहाँ कुछ मुझको ऐसा लगा कि यहाँ इनको कुछ मालूम नहीं है फिर मैं भाग के आर्य गले पर आया वहाँ पे किसी से पूछा तो पता चला यहाँ आला हजरत मस्जिद के पास ऐसे ऐसे तो फिर मैं वहाँ गया तो फिर भतीजे को फोन किया तो पता चला ये दाली ना पुलिस स्टेशन गए हुए हैं फिर वहाँ गया वहाँ से फिर यहाँ आके देखा तो, तो ये अंदर इनकी मृत लाश पड़ी हुई थी बनाव बनाया मुझे दस बजे करीब खबर तो। ये बनाव कितने बजे ये लगभग बनाओ ये इनको फोन करके बुलाया गया सुबह ऐसा पूछा तो मुझे मालूम हुआ और ये आठ बजे करीब की बात है सुबह आठ बजे बनने वाला बना बनने वाला एक लेडीज है रिलेशन में जिनका रिश्ते में वो मेरे भाई की साले की औरत लगेगी तो साले ने उसको डिवोर्स दे दिया और उसके बाद ये यहीं रहती थी तो उनका नाम क्या है उनका नाम क्या है लेडीज़ का लेडीज का नाम क्या सबाना खातून। मैं जब आया मैंने अपने भतीजे से पूछा कि अब्बा कहाँ थे कब गए तो मेरे भतीजे ने बताया कि अब्बा फजीर के अजान के बाद नमाज पढ़ने के बाद उनको फ़ोन करके बुलाया गया और वहाँ बुला के उनको धोखे से मारा गया और वो औरत जिसने ऐसा करा है मेरे को नहीं लगता कि उसके अकेले काम है साजिश रच के और लोगों के साथ मिलके इसने इस काम को अंजाम दिया है और ये लोग कितने टाइम से रिलेशनशिप में थे ये रिलेशनशिप में करीब मेरे को लगता है तीन साल से ऊपर का वक्त हो गया तीन साल से रिलेशन और से इनको बहुत दिमागी तौर से शोषण तोर करती थी रुपए पैसे हाँ कुछ ऐसा भी बात हुई थी शादी के बारे में बात किया था हाँ शादी इनके इनसे शादी करना चाहती थी शादी इन्हीं के ऊपर रहना चाहती थी वो इनके साले ने जब डिवोर्स दिया तो बोली कि मैं तुम्हारा साथ ही रहूंगी ले, लेडीज के कोई बच्चे थे लेडीज़ के बच्चे हैं दो बच्चे हैं दो बच्चे हैं है, और ये जो बाइक की जो डेट हुई उनके कितने बच्चे हैं इनके चार लड़के हैं और, है। और एक लड़की है चार लड़के एक लड़की है तो पुलिस प्रशासन से मुझे बहुत अनुरोध है कि पुलिस प्रशासन इसको कड़ी से कड़ी सजा दे और फांसी के सजा होनी चाहिए जो भी लोग इसमें दोबारा जुड़ी आई को मारे तो आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से क्या कहना चाहते हो मैं चैनल के माध्यम से ये जो हुआ है तो बहुत मैं वो करता हूँ पूरे मेरे पूरे परिवार को ये हिला के रख दिया मेरे परिवार का ये मुखिया थे बाप माँ सब कुछ यही थे और आज जो कुछ चले गए हम लोग तो एकदम टूट गए हैं और आप सभी लोगों का सहयोग और साथ और सपोर्ट चाहिए तो पुलिस प्रशासन से मैं मांग करूँगा कि न्याय दिलाए हमें तो ये आपके घर में बड़े थे जी मेरे बड़े भाई थे में बड़े सब बड़े थे, थे मेरे थे? मम्मी पापा भी गुजरे ऐसा हो, हो? दो भाई अब दो भाई भाई मैं दो दो जी ये बड़े और मैं छोटा सब में बड़े थे ये सब काम काज में इनके भी घर गुजारा चलता था हाँ इनके काम काज से ही हम लोग का गुजारा चलता था और आप लोग रहते गाँव हम लोग मेरा गाँव है यूपी में देवरिया जिला और बागड़ा मोहरी हमारा घर है और यहाँ भी मतलब अभी फिलहाल में अभी आता रहते हो यहाँ हम रहते खजूरी के पास बिस्मिल्ला मार्केट से आगे घर है वहाँ वहाँ पे रहते थे और ये जो लेडीज यहाँ रहती है ये उसका खुद का मकान था कि किराए पे रहती नहीं ये किराए पे रहती थी तो कितना टाइम है उसको किराए पे लेने के मकान वो काफी एक दो साल से आती जाती रहती थी तो वो अब कम मकान ली उधर अपना कभी ध्यान जाता था काम धंधे वाले आते हैं सुबह नौ बजे निकलते हैं काम पे जाते हैं शाम को सात आठ बजे आठ बजे घर पे आते तो इतना अपना वो नहीं है कि अपने इस तरह के है भी नहीं अपने कि